आज हम आपके लेकर आए हैं इंग्लिश वर्ड पुल से बने इंग्लिश इडियम्स एंड इंग्लिश फ्रेसेस। तो पुल से बना पहला इंग्लिश इडियम है पुलिंग योर लेग। पुलिंग योर लेग, इसका हिंदी मतलब होता है टांग खिंचाई करना। इसका एग्जांपल देखिए, वह उसकी टांग खिंचाई कर रहा है, इसको इंग्लिश में कहेंगे ही इज पुलिंग हिज लेग, ही इज पुलिंग हिज लेग। इंग्लिश वर्ड पुल से बना अगला इंग्लिश इडियम है पुल देयर वेट। पुल देयर वेट, इसका हिंदी मतलब होता है काम में सहायता करना। इसका एग्जांपल देखिए, तुम्हें इस काम में मेरी सहायता करनी चाहिए, इसको इंग्लिश में कहेंगे यू शुड पुल योर वेट इन दिस वर्क, यू शुड पुल योर वेट इन दिस वर्क। अगला इंग्लिश इडियम है पुल से बना पुल आउट ऑल द स्टॉप्स। पुल आउट ऑल द स्टॉप्स, इसका हिंदी मतलब होता है किसी काम को पूरा करके बहुत मेहनत करना, किसी काम को पूरा करने के लिए बहुत मेहनत करना। पुल आउट ऑल द स्टॉप्स का हिंदी मतलब होता है किसी काम को पूरा करने के लिए बहुत मेहनत करना। इसका एग्जांपल देखिए, वह कक्षा 12वीं में पास होने के लिए पूरा मेहनत किया, इसको इंग्लिश में कहेंगे ही पुल्ड आउट ऑल द स्टॉप्स टू पास क्लास 12th, ही पुल्ड आउट ऑल द स्टॉप्स टू पास क्लास 12th। इंग्लिश वर्ड पुल से बना अगला इंग्लिश इडियम है पुल योर सॉक्स अप। पुल योर सॉक्स अप, इसका हिंदी मतलब होता है अच्छे से काम करो, इसको हम एंग्री वे में किसी को बताने के लिए कर सकते हैं इसका उपयोग। पुल योर सॉक्स अप का हिंदी मतलब होता है अच्छे से काम करो। इसका एग्जांपल देखिए, तुम पहले से अच्छे से काम करो, इसको इंग्लिश में कहेंगे यू पुल योर सॉक्स अप, यू पुल योर सॉक्स अप। इंग्लिश वर्ड पुल से बना अगला इंग्लिश इडियम है पुल द प्लग। पुल द प्लग, इसका हिंदी मतलब होता है किसी काम को बंद करना। पुल द प्लग का हिंदी मतलब होता है किसी काम को बंद करना। इसका एग्जांपल देखिए, फेल होने के बाद उसने पढ़ाई बंद कर दी, इसको इंग्लिश में कहेंगे ही पुल्ड द प्लग आफ्टर बीइंग फेल्ड, ही पुल्ड द प्लग आफ्टर बीइंग फेल्ड। इंग्लिश वर्ड पुल से बना हमारा अगला इंग्लिश इडियम है लाइक पुलिंग टीथ। लाइक पुलिंग टीथ, इसका हिंदी मतलब होता है किसी काम को करने में बहुत कठिनाई होना। लाइक पुलिंग टीथ का हिंदी मतलब होता है किसी काम को करने में बहुत कठिनाई होना। इसका एग्जांपल देखिए, मैथ्स बनाना बहुत कठिन काम है, इसको इंग्लिश में कहेंगे सॉल्विंग मैथ्स इज लाइक पुलिंग टीथ, सॉल्विंग मैथ्स इज लाइक पुलिंग टीथ।